गाइज वैसे तो दुनिया में एक से एक हैरान करने वाली जगह हैं, जैसे कि मेघालय का मासेनाम गांव, जहां दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है। और गाइज वहीं एक गांव ऐसा भी है जहां बारिश ही नहीं होती। जी हाँ गाइज, आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं। दरअसल गाइज यमन की राजधानी सना में लोकेटेड अल उतब गांव दुनिया का एकमात्र ऐसा गांव है जहां कभी बारिश ही नहीं होती है। जी हाँ गाइज, दरअसल गाइज अल उतब गांव बादलों के ऊपर बसा हुआ है, ना कि नीचे, और जिसके चलते बादल इस गाँव के नीचे ही बनते हैं और इस गाँव के नीचे ही बरसते हैं, जिसके चलते यहाँ बारिश तो होती है और गाँव के ऊपर नहीं बल्कि गाँव के नीचे। क्या गाइज आपको इससे पहले तक ये फैक्ट पता था? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही अमेजिंग शॉर्ट्स वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।